हे गाइस, सुमित हियर फ्रॉम द कार डॉक्टर इंडिया। फिर से स्वागत है आपका। आज मैं लेके आया हूँ, मेरे पास एक i20 है हुंडई का। इसका क्लच दबाने के बाद एक अलग से एक नॉइज़ आ रहा है, वो हम चेक कर रहे हैं। आपको गाड़ी चालू करके दिखाता हूँ। ये आपको आवाज़ आ रहा होगा। ये आप देख सकते हैं i20 में क्लच दबाने के बाद एक आवाज़ आ रहा है। ये रहा, मैंने अगर क्लच प्रेस किया, एक आवाज़ आ रहा है बाहर से। मैं बाहर लेके जाके भी दिखाता हूँ आपको। ये अपन ने यहाँ पे क्लच दबाया है, ये यहाँ से आवाज़ आ रहा है। क्लच दबा, ये ऐसा आवाज़ आ रहा है। हमने चेक किया है, अभी इसका गियर बॉक्स नीचे ले रहे हमारे। इससे ये है अपना क्लच की बेरिंग का आवाज़ है, तो हम क्लच खोल रहे हैं। यहाँ से चालू किया है, टायर वगैरह खोल दिया है, अभी नीचे से ये खोल देंगे। गाइस, ये गियर बॉक्स नीचे ले लिया है हमने। ये देख सकते हैं बेरिंग का क्या हालत हो गया है यहाँ पे। तो ये पूरा जाम होके ना टूट गया है, इसके सारे टुकड़े भी निकल गए। ये रहा, ठीक है। ये अपना क्लच प्लेट, प्रेशर प्लेट भी ख़राब हुई है, तो ये भी हम रिप्लेस करेंगे अभी, ठीक है। गाइस, ये बेरिंग बिठा रहे हैं अभी। उसका पहले ग्रीसिंग किया तो अच्छा रहता। ये गाइस, क्लच प्लेट, प्रेशर प्लेट बिठा रहे हैं अभी। इसके बाद इसका बेरिंग नया लेके आए हम लोग, हुंडई का ओरिजिनल, वो भी पार्ट ओरिजिनल ही है। तो अभी ये बिठाएंगे। तो हमने इसका ना रिलीज बेरिंग क्लच का वो डाल दिया है, उसके साथ में क्लच प्लेट और प्रेशर प्लेट भी डाल दिया है। अभी हम मैं गाड़ी चालू कर रहा हूँ, आप देख सकते हैं। मैंने ये प्रेस भी किया है, तो अभी कोई आवाज़ नहीं है, कुछ नहीं है। सामने से भी दिखाता हूँ मैं आपको। कोई आवाज़ नहीं है अभी। तो ये रिलीज बेरिंग डालने के बाद अपना प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है। तो अगर आपकी गाड़ी में भी कभी ऐसा क्लच पकड़ने के बाद अगर आवाज़ आता है, तो उसका रिलीज बेरिंग ब्रोकन हुआ है ये समझ के आप क्लच पे बेरिंग डाल देंगे तो हो जाएगा। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए गाइस, द कार डॉक्टर इंडिया को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ऐसे ही देखते रहिए। थैंक यू गाइस, हैव अ गुड डे।